हेलो दोस्तों, ये है टेक्नो स्पार्क 7 जो आता है अपने पावरफुल 6000 mAh बैटरी के साथ। दोस्तों, आप लोग को फ़ोन ये देखना चाहिए। फ़ोन बहुत ही कमाल का है, लुक वाइज परफेक्ट है। जो आता है अपने क्वाड एलईडी फ्लैश के साथ, डुअल रेयर कैमरा। फ्रंट में आपको 8 मेगापिक्सल मिल रहा है कैमरा, रियर में 16+2 का है, 6.5 इंचेस डिस्प्ले है इसका। इसमें मिलता है आप लोगों को वन टाइम स्क्रीन रिप्लेसमेंट 100 डेज के लिए। 3.5 mm जैक मिल रहा है, बी टाइप चार्जिंग पोर्ट है आपका। और दोस्तों, ये फ़ोन जो है वो लाजवाब है। फ्रंट में भी आपको डुअल एलईडी फ्लैश मिल रहा है। कुछ हाईलाइट मेंशन है, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं 16 मेगापिक्सल, 6000 mAh बैटरी, और आता है अपने ब्लूटूथ पावरफुल ऑडियो के साथ। तो दोस्तों, इस फ़ोन में इतना ही।